पेमेंट कर दो। ये फिर ड्रम यूनिट नहीं है तो ऐसे बात कर ले। चलो भी मंगा लेना। ठीक है, आ जाओ तुम सर। दोनों क्या काम आता है कब ये बोला था कितना चल रहा है मुझे अभी मेरा कोई बात आएगा वो छोटी जगह जो एकदम मंगाना वो बन जाएगा, कैसे देना है? वो एंट्री चढ़ाएगा तो देगा। मैं पास हाँ, वो कर ली मैंने बात। हाँ सर खुला है मेरे को ऐसी वैसी होनी चाहिए। एसी दे दो, एसी। ये हिमांशु को ये भेज दो। जाने के बाद तो किधर होती है? अबे तू हेलो? आदमी के साथ घूम रहा है हिमांशु को भी मत भेजना कहीं। वो दोनों केंद्र आगे आपकी पर्ची देते हैं मोबाइल। हिमांशु को भी यही रोक ले, रोक दो कहीं से ना। एक तो पुराना वाला है फिर दो ऐसे टीके हट जाओ, दोबारा कर रहा हूँ। ले लिया तो फिर पीटी के अंदर भी और